international relations. International relations comes under which general studies paper? General studies paper 2. You have polity, constitution, governance, social justice and empowerment, and you have IR. International relations in the GS paper 2. Almost every year, 4 to 5 questions are asked in UPSC, ISPE. And the 2023 KS paper of GS paper 2, उसमें लगभग 200 marks IR के ही थे. It was heavily biased towards IR. 250 marks का paper है, 180 to 200 marks of IR in GS paper 2 KS this year. And 4 to 5 questions every year in UPSC from this paper. It amounts to 50 to 60 marks from 250. है ये prescribed for mains, but related to international relations, questions are asked even in prelims. ठीक है, related to different treaties, the exercises, bilateral something जो भी होता है. Majority, it is the part of your mains. In the general studies paper 2, 50 to 60 marks come from this area, IR. और इस साल तो 200 marks लगभग, 180 से 200 from IR. No polity का एक या दो सवाल. Social justice was absent in the KS paper. तो ये लेकिन हर साल नहीं होता. And this is not a good paper. इसको हम अच्छा paper नहीं कहेंगे. ठीक है? A good paper is which keeps the balance between every portion of the syllabus. This is not a good paper. This was a biased paper. Whosoever had PSIR optional, international relations optional, उसके लिए this paper was a treasure था उसके लिए. But we are not aiming for this. The main aim is this. You should consider this in your mind. 50 to 60 marks every year. GS paper 2. Mains. Okay? So, how and what we are going to study in this? What is the syllabus of international relations? The first line of the syllabus says, India and its neighborhood relations. India and its neighborhood relations. India and its neighborhood relations. You write the syllabus with me. आपके पहले पेज पे syllabus ही लिखा होना चाहिए. Bilateral, regional, global groupings and agreements involving India or affecting India's interest. Effect of policies and politics of developed nations on India's interests. Indian diaspora. हम एक एक करके सब चीजों को पहले समझेंगे ये है क्या. Then we will dive into what is international relations, what is national interest, what are foreign policies, determinants of foreign policies. Basics के lectures 3-4 लगेंगे हमें पहले. Then we will come to the current issues between India and its neighbors. First यहाँ पे पहुँचने तक we have to give our 3 to 4 lectures in order to understand the basics of international relations.
तो उसके बाद वी विल डायरेक्टली टेक अप इंडिया विद इट्स नेबरिंग कंट्रीज वन टू वन रिलेशंस. ओके इंडियन डायस्पोरा यहां पे. इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस डायस्पोरा के बाद इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस their structure and mandate. Important. This is the syllabus of your international relations. India and its neighborhood relations, bilateral, regional, global groupings, agreements involving India or affecting India's interest, effect of policies and politics of developing as well as developed nations on India's interest, Indian diaspora, important international institutions, their structure and their mandate. Okay? Usually आपको prelims में भी question आते हैं इस वाले section में. Usually एक ये और ये groupings वाला, इन दो में आपको prelims में भी questions पूछे जाते हैं. Otherwise the whole chunk of this international relations is a part of your mains. But you get the questions from here as well in prelims also. ठीक है. तो अंडरस्टैंडिंग द सिलेबस फर्स्ट, कैन यू प्लीज गिव मी दिस वर्ल्ड मैप. India and its neighborhood relations. There are two types of neighborhoods which India faces. First is its immediate neighborhood. Immediate neighborhood वो neighborhood है जिसके साथ India direct land border और direct sea border share करता है. Understand what I am saying. ये समझो इस बात को जो मैं बोलने जा रहा हूं. जब कभी भी आपको UPSC में question आएगा with respect to India and its immediate neighbor which shares the land border or the sea border, they are going to ask you in depth analysis, historical, geographical, economic, everything. आपको वो सब कुछ historical perspective, geographical perspective, सारे perspectives अपने answer में लिखने होंगे. आप ये questions previous year के देख भी सकते हो. Whenever they have asked questions of India with respect to its immediate neighborhood, it is an in depth analysis of the relation. बहुत ही डीप नॉलेज आपको होनी चाहिए बिटवीन द रिलेशन ऑफ द टू कंट्रीज. फॉर एग्जांपल दे आर आस्किंग ए क्वेश्चन बिटवीन इंडिया एंड हेयर माली. फॉर एग्जांपल दिस इज नॉट द इमीडिएट नेबरहुड. ये क्वेश्चन आया ही होगा इसीलिए क्योंकि समथिंग कंटेम्प्रेरी इज गोइंग ऑन, कुछ करंट चल रहा है, कोई डील हुई, कोई पैक्ट हुआ या कुछ ऐसा हुआ, तो आपके पास उतनी नॉलेज होनी चाहिए उस चीज को आंसर करने की जो करंट में अभी इशू चल रहा है. बट यहां पे ऐसा सीन नहीं है. With respect to India and its neighborhood, you should have the knowledge of the history, the evolution of relations between the two countries, the geographical significance, certain past aapke kuch hue honge inke sab conflicts ya treaties ya friendship jo bhi hai, you should have in-depth knowledge of that. With respect to India's relationship with South Africa, aisa kuch aapke dimag mein nahi hona chahiye, aisa kuch puchenge bhi nahi. Agar aisa kuch pucha, ye question aaya, to kuch current hai, to wo current ki knowledge aap mein honi chahiye. तो ये पहले एक लाइन ड्रॉ होती है बिटवीन द इमीडिएट नेबर्स एंड द एक्सटेंडेड नेबर्स. ठीक है. दूसरा, तो कौन कौन से हैं इंडिया के नेबर्स में लैंड बॉर्डर जो शेयर करते हैं. यू हैव पाकिस्तान, यू हैव चाइना, यू हैव नेपाल, यू हैव भूटान, यू हैव म्यांमार, यू हैव बांग्लादेश, यू हैव श्रीलंका के साथ मेरीन बॉर्डर. ठीक है, श्रीलंका, मालदीव्स एंड अफगानिस्तान. अफगानिस्तान का बॉर्डर कश्मीर के थ्रू लगता है गिलगित बल्तिस्तान के थ्रू, बट गिलगित बल्तिस्तान इज प्रेजेंटली अंडर द कंट्रोल ऑफ पाकिस्तान, बट इंडिया कंसिडर्स गिलगित बल्तिस्तान एज एन इंटेग्रल पार्ट ऑफ द कंट्री. दैट्स वाई अफगानिस्तान का बॉर्डर वी रिप्रेजेंट इन इट इन अवर मैप. वी consider Afghanistan
as sharing the border with India directly. Otherwise, there is no real border right now. अभी कोई border अफगानिस्तान के साथ नहीं है, but Indian territory of Gilgit-Baltistan is sharing the border with Afghanistan. तो तभी हम ये लिख रहे हैं यहाँ पे. And this is the list of your immediate neighbors. Once you are studying the relationship between India-Pakistan, India-China, for example, you have to understand the history as well, the geographical significance as well, something which has happened in the past as well, how the relationship has evolved. ये आपको कनाडा के साथ नहीं करना पड़ेगा. कनाडा के साथ अभी इंडिया का इशू चल रहा है, ठीक है. You should know the current issue. What is the issue? ये आपको ऑस्ट्रेलिया के साथ नहीं करना पड़ेगा, बट ये आपको इन कंट्रीज के साथ करना पड़ेगा, ठीक है. हो गया ये. दिस इज द फर्स्ट लाइन ऑफ योर सिलेबस, इंडिया एंड इट्स नेबरहुड रिलेशंस. द सेकंड लाइन ऑफ योर सिलेबस इज बायलेटरल. बायलेटरल मींस वन टू वन, वन टू वन बायलेटरल रीजनल एंड ग्लोबल ग्रुपिंग्स और एग्रीमेंट्स. या इंडिया किसी के साथ बायलेटरल एग्रीमेंट्स करेगा, ठीक है, या दो कंट्रीज आपस में बायलेटरल एग्रीमेंट करेंगे, उसमें इंडिया नहीं होगा. या तो ऐसी बायलेटरल एग्रीमेंट हम सिलेबस समझ रहे हैं अभी, अभी हमने कुछ स्टार्ट नहीं किया. या इंडिया किसी कंट्री के साथ बायलेटरल एग्रीमेंट कर रहा है, एक सिनेरियो. या कोई दो कंट्रीज आपस में बायलेटरल एग्रीमेंट कर रही है. इफ द टू कंट्रीज आर डूइंग अ बायलेटरल एग्रीमेंट जिसमें इंडिया इन्वॉल्व नहीं है, बट द एग्रीमेंट इज अफेक्टिंग इंडिया, दिस बिकम्स इंपॉर्टेंट फॉर यू. दिस इज योर सिलेबस. बायलेटरल ग्रुपिंग्स एग्रीमेंट्स इन्वॉल्विंग इंडिया और अफेक्टिंग इंडियाज इंटरेस्ट, बायलेटरल. दूसरा रीजनल, रीजनल ग्रुपिंग है, फॉर एग्जाम्पल सार्क है, ठीक है, इंडिया इज अ मेंबर ऑफ सार्क. देयर इज अनदर ग्रुपिंग आसियान, इंडिया इज नॉट अ मेंबर ऑफ आसियान, ठीक है. सार्क ग्रुपिंग में क्या डिसीजन होगा, क्या एग्रीमेंट होगा, इफ इंडिया इज अ मेंबर इट बिकम्स एन इंपॉर्टेंट. अब आसियान में इंडिया नहीं है, वहां पे क्या ग्रुपिंग और डिस्कशन हो रहा है उस ग्रुप में, इफ इट अफेक्ट्स द इंडियाज इंटरेस्ट, दैट एग्रीमेंट दैट बिकम्स इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जामिनेशन. दैट यू हैव टू स्टडी रीजनल लेवल पे. एंड देन देयर इज अ ग्रुपिंग ऑफ ग्लोबल लेवल, यूएन, डब्ल्यूटीओ, ठीक है, वैसी वाली ग्रुपिंग, यूनेस्को, दैट्स ऑफ ग्लोबल लेवल. तो वहां पे अगर इंडिया पार्ट है तो ऑब्वियसली अगर कोई एग्रीमेंट हो रहा है दैट बिकम्स इंपॉर्टेंट. इफ इंडिया इज नॉट अ पार्ट ऑफ दैट ग्रुपिंग, ग्लोबल ग्रुपिंग, बट दैट ग्लोबल ग्रुपिंग का डिसीजन अफेक्ट्स इंडियाज इंटरेस्ट्स, देन दिस बिकम्स इंपॉर्टेंट. दिस यू हैव टू एनालाइज एज वेल. यहां पे बायलेटरल, रीजनल, ग्लोबल. इंडिया इन्वॉल्वड है तो इंपॉर्टेंट हो ही गया. इंडिया अगर इन्वॉल्वड नहीं है, ना बायलेटरल में, ना रीजनल में, ना ग्लोबल में, लेकिन अगर इट अफेक्ट्स द इंडियाज इंटरेस्ट, देन इट बिकम्स important. This is the second line of your syllabus. So to understand this second line. Third line. Effect of policies and politics. They can be domestic policies as well. They can be international policies as well. They can be internal politics. एक government श्रीलंका में, एक political party श्रीलंका में दूसरी political party को गिराना चाहती है. हमारा उसके साथ कोई लेना देना नहीं है, लेकिन अगर जिसको वो गिराना चाहती है वो इंडिया के फेवर में है और जो पावर में आना चाहता है वो चाइना के फेवर में है, तो इस जो इंटरनल पॉलिटिक्स हो रहा है इससे हिंदुस्तान को फर्क पड़ता है, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल द गवर्नमेंट इन श्रीलंका राइट नाउ एग्जाम्पल के तौर पे इज प्रो इंडिया, इंडिया के फेवर में. वहां पे अपोजिशन पार्टी इज ट्राइंग टू डिस्टेबलाइज द गवर्नमेंट और खुद आना चाहती है, बट दैट अपोजिशन पार्टी इज प्रो चाइना. ये उनका इंटरनल मैटर है, इंटरनल किस्सा है, लेकिन अगर ऐसा पावर शफल हो गया उनके अंदर इट विल डेफिनेटली अफेक्ट इंडियाज इंटरेस्ट, ठीक है. तो दिस ऑल्सो बिकम्स इंपॉर्टेंट, इंटरनल पॉलिसीज और इंटरनल पॉलिटिक्स. दिस यू हैव टू अंडरस्टैंड. समझ में आ रहा है. इंडियन डायस्पोरा, डायस्पोरा मतलब हिंदुस्तान के ऑरिजिन के लोग जो बाहर है. You have to understand them as well. This can include your NRIs, your overseas citizen of India card holders. In polity, you will get to know these things. Overseas citizen of India card holder, ठीक है? NRIs. ये जो लोग हैं, you have to understand them as well.
कि क्या फर्क पड़ता है इनके होने से या ना होने से. फॉर एग्जाम्पल, इफ देयर इज अ डोमिनेंट पॉपुलेशन ऑफ इंडियन पीपल लिविंग इन यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ठीक है, समवेयर दे आर लिंक्ड विद इंडिया, दे हैव ओरिजिन्स इन इंडिया, बट दे आर अ मेजर चंक ऑफ पॉपुलेशन, द सिटीजंस ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. अभी वहां की सिटीजनशिप ली है, बट दे आर लिंक्ड, देयर रूट्स आर इन इंडिया. दे बिकम अ मैसिव वोट बैंक फॉर द अमेरिकन पॉलिटिक्स. जो वहां पे आना चाहता है प्रेसिडेंट, उसका ये वोट बैंक है. इंडिया कैन यूज देम टू मेक द यूनाइटेड स्टेट्स गवर्नमेंट टू टेक सम डिसीजंस जो इंडिया के फेवर में हो, ठीक है. इंडिया इनको यूज करके वहां की गवर्नमेंट को बोलेगा, हम आपके फेवर में है, हम आपको वोट करेंगे, बट द डिसीजन शुड बी प्रो इंडिया, वॉट एवर योर गवर्नमेंट विल टेक नाउ, ठीक है. दे कैन बी यूज फॉर दैट. दूसरा, वहां पे कमाते हैं, यहां पे उनके फैमिली मेंबर्स, अगर वो वहां के सिटीजन भी नहीं है, एनआरआई से और रेजिडेंट है, लेकिन सिटीजन यहां के है, रहते वहां है, कमा रहे हैं, दे आर सेंडिंग बैक रेमिटेंसेस, यहां कर पैसे भेज रहे हैं, एंड दे आर सेंडिंग दिस इन द फॉरेन करेंसी, इन द डॉलर्स, पाउंड्स, जो भी है, एंड दिस हेल्प्स अस टू इंप्रूव अवर फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट कम हो सकता है इससे. दिस हेल्प्स अस इन इकोनॉमिक डेवलपमेंट एज वेल, ठीक है. What is this current account deficit? Everything you will get to know it in the economy. ठीक है? तो इस remittance की वजह से ये हो सकता है. हम अपना status, अपना culture, these diaspora people are the culture bearers of India. ठीक है? ये यहाँ से culture लेके जाएंगे वहाँ. यहाँ की cuisines लेके जाएंगे. यहाँ के dresses लेके जाएंगे. ठीक है? They will एनहेंस द स्टेटस ऑफ इंडिया. लोगों को पता चलेगा कि इंडियन कल्चर क्या है, इंडियन क्यूजींस क्या है, इंडियन म्यूजिक क्या है. ठीक है, ये बेनिफिट है, वोट बेनिफिट है. यू कैन यूज इंडियन डायस्पोरा इन ऑर्डर टू मेक प्रो इंडियन पॉलिसीज इन दैट कंट्री. ठीक है, रेमिटेंसिस का फायदा है. यू हैव टू अंडरस्टैंड इंडियन डायस्पोरा इसी हिसाब से. एंड द लास्ट इज इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस, देयर स्ट्रक्चर एंड मैंडेट. For example, international institutions, you have United Nations, you have WTO, ठीक है, you have UNESCO. ऐसे ही important international institutions कौन कौन से हैं, उनका structure क्या है, appointment, members and their mandate बने क्यों है, IMF बना क्यों है, करना क्या है, ठीक है, how IMF has helped India in 1991. वो इधर का पार्ट नहीं है, स्टिल वी विल सी एट दैट टाइम जब हम IMF पे पहुंचेंगे. एंड दिस इज द ब्रॉड सिलेबस ऑफ योर व्हाट, इंटरनेशनल रिलेशंस. आर यू अंडरस्टैंडिंग द सिलेबस? अब सोर्सेज कहाँ से पढ़ना है, आपको किसी भी सोर्स से पढ़ने की जरूरत नहीं है, बिकॉज आई विल प्रोवाइड यू वट एवर नोट्स जो भी होगा. मगर वट इज द मोस्ट क्रूशियल एस्पेक्ट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस, इट इज डायनामिक इन नेचर, थिंग्स चेंज, यू हैव टू रिलाई ऑन द करंट अफेयर्स हेविली. करंट अफेयर्स पे आपकी रिलायंस इस सब्जेक्ट को लेकर बहुत ही ज्यादा है. Whatever we write right now, जब आप mains लिखोगे अपना, it might not be relevant. जो evolution है, history of IR, basics है, वो सारा relevant रहेगा. But one-to-one relation जो हम पढ़ेंगे, India-Pakistan, India-China, India-Srilanka, कुछ और development हो गई होगी. हमने पढ़ा कि relation खराब है, जब आपका mains होगा तब relation ठीक हो गई होगी. हमने पढ़ा relation ठीक है, जब आपका mains होगा तब खराब हो गई होगी. ठीक है, you have to update your notes with respect to what? The current affairs, the news, especially in international relations. ठीक है, ये कॉपी ऐसी नहीं है जैसी ज्योग्राफी की है, हिस्ट्री की है, यू आर राइटिंग इट एंड कभी भी मेन्स दो तो वही पढ़ना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है. What will be current till now? जब तक हम वो टॉपिक नहीं पढ़ेंगे, आई विल मेक श्योर कि वो मैं आपके नोट्स में डाल दूँ. उसके बाद वट एवर हैपन्स, दिस यूर ड्यूटी टू अपडेट योर नोट्स. ठीक है,
और अगर कोई पढ़ना भी चाहेगा बुक, यू कैन रीड कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स, एनसीईआरटी है क्लास 12th की, कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स. यू कैन ऑल्सो रीड पैक्स इंडिका, ये शशि थरूर की है, पैक्स इंडिका. Rethinking India's Foreign Policy, Rajiv Sikri. Enough. इसमें से कोई एक भी आप पढ़ लो, that's enough for you. लेकिन जो हम यहाँ पे notes बनाएंगे, उसके बाद मुझे नहीं लगता आपको इनमें से कुछ पढ़ने की ज़रूरत होगी. हाँ, but ये तो हमेशा पढ़ना पड़ेगा. Current affairs unit updated. What are the sources of current affairs? The first source is Ministry of External Affairs की website. This is the first source. MEA की वेबसाइट. सेकंड आपका ट्रेडिशनल द हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस, इन दो से जो भी आपको न्यूज मिल रही है रिगार्डिंग इंटरनेशनल अफेयर्स, इंटरनेशनल रिलेशंस, यहां से MEA की वेबसाइट. आर यू अंडरस्टैंड? अब एक और चीज, रेलिवेंस ऑफ IR. अब 50-60 मार्क्स के लिए हम इसको पढ़ रहे हैं या एक बिगर पिक्चर भी है? There is a bigger picture involving what? International relations. This is such a subject that is going to help you in economy. It is going to help you in geography. और geography की वजह से इसमें मदद मिलेगी. इसकी वजह से geography में मदद मिलेगी. ठीक है? Economy की मदद से इसमें मदद मिलेगी. इसकी मदद से economy में मदद मिलेगी. Are you understanding this? Internal security. Polity, ethics, international ethics, ethics, even your essay paper, because previous year ki kuch essay papers mein you can see one full-fledged essay based on international relations. Ek 1200 words ka essay, 125 marks ka pura, agar aapko international relations aata hai acche se, you have every मतलब एनालिसिस ऑफ दिस पेपर, तो यू कैन अटेम्प्ट दैट एसे. आपको कुछ फिलोसफिकल, कुछ सोशोलॉजिकल देखने की जरूरत नहीं है. ठीक है? सीधे एक एसे है बेस्ड ऑन इंटरनेशनल रिलेशंस. यू आर वेरी वेल इन दिस सब्जेक्ट, यू कैन अटेम्प्ट दैट पेपर. एसे में एक एसे भी आपका हो सकता है. इट इज नॉट अबाउट 50-60 मार्क्स इन GS2. इट इज 50-60 मार्क्स इन GS2 प्लस बेनिफिट्स फ्रॉम हेयर. ये बहुत ही कंप्रेहेंसिव सब्जेक्ट है. इधर ना समझ आया? तो लेट अस स्टार्ट विद आवर फर्स्ट टॉपिक इन दिस पेपर, दैट इज व्हाट इज इंटरनेशनल रिलेशंस. फर्स्ट what are international relations or what is international relation? Dusri countries ke sath kaisa unka aapas mein? It is simple. Don't complicate things. Relation complicated khud hoga aage, but you don't complicate. Relation or interaction, that is cross border. Beyond the territorial borders of a nation. Okay? Beyond the territorial borders of a nation, this sovereign state, this state is having an interaction. This state is having a relationship.
with another state, that interaction is known as international relations. And international relations are not only dependent upon state, this is also dependent upon non-state actors as well. पाकिस्तान की जितनी भी रिलेशनशिप इंडिया के साथ खराब है या इंडिया की रिलेशनशिप पाकिस्तान के साथ खराब है, मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स द इन्वॉल्वमेंट इज ऑफ नॉन स्टेट एक्टर्स. इट मीन्स इंटरनेशनल रिलेशनशिप्स को मतलब बनाना, बिल्ड करना, किसी वे में मोल्ड करना इज ऑल्सो पार्ट एंड पार्सल ऑफ नॉन स्टेट एक्टर्स. ठीक है, द पाकिस्तानी आर्मी, द इंडियन आर्मी, जब लास्ट बार कॉन्फ्लिक्ट हुआ इनका, दैट वाज इन कारगिल. ठीक है, तब से लेकर अभी तक स्टेट का कोई कॉन्फ्लिक्ट उतना बड़ा एक दूसरे के साथ नहीं हुआ. स्टिल द इंटरनेशनल रिलेशंस बिटवीन द टू कंट्रीज आर नॉट गुड. व्हाई? बिकॉज द इन्वॉल्वमेंट ऑफ नॉन स्टेट एक्टर्स लाइक द टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस व्हिच आर ऑन द सॉइल ऑफ पाकिस्तान, दे आर डूइंग समथिंग हियर. पाकिस्तान इज सेइंग दैट हमारा इनके साथ कोई लेना देना नहीं है, बट इंडिया हैज स्ट्रॉन्ग प्रूफ्स अगेंस्ट दैट. A non-state actor is disturbing the international relations between the two countries. It's not always the state-state. It can be non-state. Non-state mein khali aapki terrorist organizations nahi aati. Corporations, NGOs, international organizations, some other country as well. There is an act, आगे जाकर पढ़ेंगे हम, that's known as CATSA. ठीक है, United States का एक act है, Countering American Adversaries Through Sanctions Act, CATSA. इस act के थ्रू अमेरिका को तुम पसंद नहीं हो, वो उसको बोल रहा है, ये मिस्टर करजन ट्रेड की है, इसके साथ ट्रेड नहीं करना है. क्यों? अगर तुमने इसके साथ ट्रेड किया, मैं तुम पे ये एक्ट लगाकर तुम्हारा ट्रेड, तुम्हारी इन्वेस्टमेंट दुनिया में जो ग्लोबल चल रहा है उस पर बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट करूंगा. ठीक है, उन दो के बीच आपस में कोई इशू नहीं है, उन दो कंट्रीज के बीच, उन दो के नॉन स्टेट एक्टर्स के बीच भी आपस में कोई इशू नहीं है. अ थर्ड कंट्री इज गेटिंग इन्वॉल्व. अमेरिका इज टेलिंग इंडिया नॉट टू परचेज ऑयल फ्रॉम ईरान, हालांकि इंडिया और ईरान का कोई इशू आपस में नहीं है, अमेरिका और ईरान का इशू है. ठीक है, इंटरनेशनल रिलेशंस में खाली स्टेट स्टेट एक्टर्स नहीं होते, नॉन स्टेट, और नॉन स्टेट्स में बहुत सारे एक्टर्स. नॉन स्टेट में देयर कैन बी अ स्टेट एज वेल, बट ये इस नॉन स्टेट कैटेगरी में क्यों आएगा? क्योंकि ये वो दो स्टेट नहीं है आपस में, ये कोई तीसरा डिक्टेट कर रहा है, तीसरा स्टेट, वो ये दो स्टेट नहीं है. आर यू अंडरस्टैंडिंग? तो इंटरनेशनल रिलेशंस आर द इंटरेक्शंस आर द रिलेशनशिप्स बिटवीन द टू कंट्रीज क्रॉस बॉर्डर at the international level, beyond the borders. But it is not only the state versus state which will shape the international relations, it can also be the non-state actors. Are you understanding this thing? Isko hum likhenge abhi. Aur international relations usually revolve around three C's. Aap koi bhi international relation dekhoge, in teen C's mein wo fall hogi. Theek hai? Either there is cooperation, ये पहला सी है आपका, या there is competition, या there is conflict. You pick up any international relation between the two countries, either they are cooperating, either they are competing, either they are in a state of conflict. एंड इसके फिर डिफरेंट सब टाइप्स है अंदर से, किस किस्म का कोऑपरेशन, किस किस्म का कंपटीशन, या किस किस्म का कॉन्फ्लिक्ट, दैट वी विल डील लेटर. बट इंटरनेशनल रिलेशंस रिवॉल्व अराउंड दीज थ्री सीज. आर यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम सेइंग? ठीक है, तो व्हाट इज दिस इंटरेक्शन, व्हाट इज दिस रिलेशन बिटवीन द टू स्टेट्स? दिस इंटरेक्शन और दिस रिलेशन, सॉरी, रिलेशन बिटवीन द टू स्टेट्स is based upon
नेशनल इंटरेस्ट ऑफ दैट स्टेट. मैं अफगानिस्तान के साथ बात कर रहा हूं, अपने दिमाग में रखे द नेशनल इंटरेस्ट ऑफ इंडिया. वो वहां से बात करेगा, अपने दिमाग में रखे द नेशनल इंटरेस्ट ऑफ अफगानिस्तान. एंड व्हाट इज दिस नेशनल इंटरेस्ट? देयर इज नो पर्टिकुलर डेफिनेशन ऑफ नेशनल इंटरेस्ट बिकॉज नेशनल इंटरेस्ट चेंज फ्रॉम टाइम टू टाइम. बट नेशनल इंटरेस्ट रिवॉल्व्स अराउंड सर्टन परमानेंट ऑब्जेक्टिव्स. इसकी लेवल में कम ज्यादा बढ़ोतरी हो सकती है इन ऑब्जेक्टिव्स के, लेकिन ये ऑब्जेक्टिव्स परमानेंट है. फिर ऊपर से इसमें एडिशन होगा, कोई मोदी गवर्नमेंट आ गई, उसके बाद कांग्रेस की गवर्नमेंट आ गई, आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस देयर, दे विल चेंज इट टू सम एक्सटेंट. लेकिन जो बेसिक फाउंडेशन है वो चेंज नहीं होती है किसी भी नेशनल इंटरेस्ट में. व्हाट आर द बेसिक फाउंडेशंस ऑफ एनी नेशनल इंटरेस्ट ऑफ एनी सोवरियन स्टेट? सिक्योरिटी. ठीक है, प्रॉस्पेरिटी एंड पॉलिटिकल स्टेटस. पूरी कंट्री में दिस कंट्री शुड बी विजुअलाइज्ड एज समथिंग लॉ अबाइडिंग कंट्री, एज अ गुड नेशन. ठीक है, एज अ स्टेबल एंड पीसफुल नेशन, डिस्टर्बड नेशन नहीं है. ठीक है, प्रॉस्पेरिटी शुड बी देयर, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी, ट्रेड, FDI, FPI, एवरीथिंग शुड बी है. देयर शुड बी कोऑपरेशन, देयर शुड बी कोऑर्डिनेशन अमंग ऑल द एलिमेंट्स ऑफ द सोसाइटी. कोई रायट्स नहीं, कोई स्टेट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट नहीं. कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म हो सकता है लेकिन कॉन्फ्लिक्ट नहीं. दिस इज प्रॉस्पेरिटी. एंड सिक्योरिटी, दैट इज द मिलिट्री प्रिपेयर्डनेस, सेविंग द कंट्री फ्रॉम द इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल थ्रेट्स. दिस इज द परमानेंट ऑब्जेक्टिव ऑफ एनी नेशनल इंटरेस्ट. फिर उसके बाद ये पाकिस्तान का भी नेशनल इंटरेस्ट यही है, अमेरिका का भी यही है, इंडिया का भी यही है, ऑस्ट्रेलिया का भी यही है. रिवॉल्व्स अराउंड दीज थ्री पिलर्स. लेकिन फिर इस पे ज्योग्राफी, कल्चर, हिस्ट्री, ठीक है, इकोनॉमी, वो सब कुछ इफेक्ट डालकर इसमें थोड़ी बहुत चेंज आ जाती है. बट द बेसिक पिलर्स ऑफ नेशनल इंटरेस्ट इज दिस. आर यू अंडरस्टैंड? तो इट इज द इंट्रैक्शन ऑफ नेशनल इंटरेस्ट विच यू आर डूइंग इन द इंटरनेशनल स्फीयर, दैट इज योर इंटरनेशनल रिलेशन. ठीक है, स्टेटमेंट ऑफ नेशनल, हम सब कुछ लिखेंगे अभी, पहले समझो. स्टेटमेंट ऑफ नेशनल इंटरेस्ट कि क्या क्या हमारा नेशनल इंटरेस्ट है. अंडरस्टैंड दिस, हमको इंटरेक्ट करना है दूसरी कंट्री के साथ. देयर इज एन इंटरनेशनल रिलेशन व्हिच विल बी हैपनिंग, एंड इंटरेक्शन विल बी हैपनिंग. वी विल सम अप आवर इंटरनेशनल, सॉरी, नेशनल इंटरेस्ट, द स्टेटमेंट ऑफ नेशनल इंटरेस्ट, एंड हाउ टू अचीव देम. Statement of national interests and how to achieve them. This is known as foreign policy. Foreign policy की बहुत complicated definitions भी है. It is the simplest definition. Understand this. ठीक है? It is a statement of national interest and how we are going to achieve this national interest. What means we are going to? This is end. And how? This is means. तो ये पॉलिसी है, पब्लिक पॉलिसी. ठीक है, समझ आ रहा है? स्टेटमेंट एंड मींस हाउ टू अचीव, कॉम्बिनेशन ऑफ देम इज द फॉरेन पॉलिसी. सो व्हाट इज द फॉरेन पॉलिसी ऑफ इंडिया टुवर्ड्स पाकिस्तान? इट इज द स्टेटमेंट ऑफ नेशनल इंटरेस्ट, व्हाट वी आर सीइंग पाकिस्तान एज. ठीक है, टेररिज्म ना करे अपनी सॉइल पे, वो ना करे, ये ना करे, एंड हाउ टू अचीव दिस थिंग थ्रू डायलॉग, थ्रू मिलिट्री एग्रेशन, थ्रू जी किसी भी चीज में. ठीक है, इंटरनेशनल प्रेशर से, वट एवर देयर इज, मतलब द वे इज हाउ टू अचीव द मीन्स. हाउ टू अचीव इज द मीन्स एंड वट टू अचीव इज द एंड. एंड द कॉम्बिनेशन ऑफ दिस स्टेटमेंट इज योअर फॉरन पॉलिसी. आर यू अंडरस्टैंडिंग? International relations, interaction cross border between the two sovereign states can be affected by non-state actors as well. Okay, but what is this interaction? It is based on the national interest of the country, of that state. But national interest is not something which is static. It changes from time to time depending upon the different political ideologies. However, it revolves around certain permanent objectives, that is the security, prosperity and the political status.
And this national interest statement of what is our national interest and how to achieve it is the foreign policy of that country. समझ आया? लिखो international relations. IR is concerned with